القرآن والفرقان خير الكتب القرآن أتعلم خيرا واهتدى به الآن. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين. جلالین کے درس کی یہ 42 قسط ہے. آنے والی آیت کریمہ میں بھی یہود کی ایک شرارت کا تذکرہ کیا جا رہا ہے اور صاحب کتاب خود شان نزول بیان فرما رہے ہیں. کہہ رہے ہیں کتاب میں دیکھیے وسأل ابن سوریا جس کا نام عبداللہ تھا اور وہ فدق کے احبار میں سے تھا. اس ابن سوریا نے سأل ابن سوریا النبی صلی اللہ علیہ وسلم او سأل ابن سوریا عمر رضی اللہ عنہ عمن یأتی بالوحی من الملائکہ فقال وقف العظیم یعنی فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یا فقال عمر رضی اللہ عنہ جبرائیل یعنی جبرائیل یأتی بالوحی فقال یعنی فقال ابن سوریا. ضمائر کا ترجمہ حل عبارت کے لیے اساسی چیز ہے, ضمائر کا مرجع اساسی چیز ہے. تو فقال ابن سوریا ہوا ای جبرائیل عدونا نعوذ باللہ یأتی بالعذاب ولو کان میکائیل یعنی ولو کان میکائیل یأتی بالوحی لآمنا لأنه یأتی بالخشب والسلم فنزله. عربی تفاسیر میں اگر کوئی واقعہ ذکر کرنے کے بعد یا کوئی حادثہ ذکر کرنے کے بعد فنزل آئے تو سمجھ لیجئے کہ یہ اس کا شان نزول ہوتا ہے. اصل میں سیدنا عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک کھیت مقام عوالی میں تھا, عالیتن کی جمع, مسجد نبوی سے حیال الفلاح کی جانب ابھی بھی عوالی کے نام سے ہی وہ علاقہ ہے. وہاں عوالی میں حضرت عمر کا کھیت تھا. اس عوالی پر جاتے ہوئے راستے میں یہود کا ایک مدرسہ پڑتا تھا. حضرت عمر ان کے پاس سے گزرتے تھے اور کبھی کبھی ان کی درسگاہ میں جا کر بیٹھ جایا کرتے تھے. تاکہ حضرت عمر کی نیت یہ تھی جو میں تاکہ میں بیان کر رہا ہوں کہ حضرت عمر یہ دیکھیں کہ وہ لوگ اپنی نجی مجلسوں میں اور اپنی نجی درس میں محمد کی صفات کیا بیان کرتے ہیں اپنی کتابوں میں پڑھتے ہوئے. تو حضرت عمر کی سیاست یہ تھی جو سیاست حسنہ تھی, اور وہ لوگ یہ سمجھے کہ حضرت عمر ہمارے درس سے متاثر ہو کر استفادے کی غرض سے بیٹھ جاتے ہیں. تو انہوں نے یعنی یہود نے حضرت عمر سے ایک مرتبہ یہ کہہ دیا کہ لقد احببنا کا, ہم تم سے بڑی محبت کرتے ہیں. حضرت عمر نے صاف فرمایا واللہ ما احبکم انما ادخل علیکم لازداد بصیرتا فی امر محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بھائی تم دھوکے میں مت رہنا,
मैं तो तुम्हारे पास तुम्हारी निजी मजलिसों में बैठकर ये देखना चाहता हूँ कि तुम मोहम्मद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाब में क्या बातें करते हो। मुझे मालूम है कि तुम्हारी किताब में मोहम्मद का तस्करा है, तो अब जब तुम अपनी निजी मजलिसों में हुजूर का तस्करा करोगे तो मेरी हुजूर के बाब में बसीरत और बढ़ जाएगी। तो अब इब्ने सूरिया ने एक रिवायत के बमूजब हज़रत उमर से पूछा, चलो ठीक है, हम तुम्हारे दुश्मन नहीं हैं, धोखा देना चाहा उसने। असल में उसने कहा, वही कौन लाता है, मोहम्मद के पास वही लेकर कौन आता है? तो हज़रत उमर ने फरमाया, जिब्राईल का, इसीलिए तो हम नहीं मानते, इसलिए कि जिब्राईल तो उठा पटक की आयतें, अजाब की खबरें लेकर आते हैं। या ये बात उन्होंने हुजूर से पूछी थी और हुजूर के सामने ये बात कही, या हज़रत उमर से पूछी थी, हज़रत उमर ने हुजूर को ये बात बताई तो बिलवास्ता हुजूर से पूछ ली, हुजूर से कह ली गई, दोनों बातें सही है। एक किस्सा ये भी आता है कि हज़रत उमर ने खुद उनसे पूछा कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम के बारे में तुम्हारा क्या इंदिया है, तो यहूद ने कहा, वो हमारे दुश्मन हैं, इसलिए कि मोहम्मद को वो हमारे राजहाय सरबस्ता बतला देते हैं, नीज वो खस्फ मस्ख अजाब वगैरह की खबरें लेकर आते हैं। हाँ, मिकाइल बड़े अच्छे हैं, बारिश बरसाते हैं, सरसब्जी और शादाबी लेकर आते हैं। हज़रत उमर ने फरमाया, अल्लाह के यहाँ इन दोनों का क्या मकाम व मर्तबा है? का जिब्राईल दाई जानिब है और मिकाइल बाई जानिब है, दोनों में दुश्मनी है, नऊज़ बिल्ला। हज़रत उमर ने फरमाया कि अगर ऐसा है जैसे तुम कहते हो तो ये दोनों दुश्मन किसी भी तरीके से नहीं ठहरे, बल्कि तुम लोग गधों से भी ज़्यादा बेवकूफ़ हो, इसलिए कि देखो, जिब्राईल हों या मिकाइल हों, दोनों को भेजने वाला तो अल्लाह है, ये तो तहत अल अम्र हैं, जो इन दोनों में से किसी के साथ दुश्मनी करेगा उसकी दुश्मनी अल्लाह की दुश्मनी की तरफ राजिअ है, इसलिए कि भेजने वाला अल्लाह है, इनके साथ की दुश्मनी अल्लाह के साथ की दुश्मनी को मुस्तलजिम हो जाएगी। हज़रत उमर लौटे, हज़रत उमर का लौटना था कि उससे पहले जिब्राईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम हुजूर के पास ये वही लेकर आए थे। हुजूर ने फरमाया, लक़द वाफ़क़क रब्बुक या उमर, ए उमर, तेरे रब ने तेरी मुआफ़क़त कर ली। गोया ये आयत भी मुआफ़क़ात उमर में से है। इस रिवायत को जो मैंने ज़िक्र की, इब्ने शैबा ने और इब्ने जरीर ने, इब्ने अबी हातिम ने वग़ैरह ने नक़ल की है, और काजी बैजावी ने भी इस रिवायत को ज़िक्र किया है। गोया इसमें इनकी शरारत और बहाना था मोहम्मद पर ईमान न लाने का। आप जानते हैं कि न मानना हो तो आंगन टेढ़ा, जिस तालिब इल्म को मिसाल के तौर पर पढ़ना ही न हो तो वो कोई न कोई बहाना बनाता है। इन्हें मानना नहीं था तो इन्होंने ये कह दिया कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम वही लेकर आते हैं, इसलिए हम नहीं मानते। ये बात पहले गुजर चुकी कि मुंजल को मत देखो, मुंजिल को देखो, मुरसिल को देखो, मुरसल को मत देखो। तुम्हारी जिम्मेदारी है कि चाहे जिब्राईल हो या मिकाइल, जब भेजने वाला अल्लाह है, ये अपनी मर्जी से नहीं आते हैं, चाहे वो जिब्राईल हो या मिकाइल, तुम्हारा काम ईमान लाना है। इसलिए आयत करीमा ये पैगाम देने के लिए और उनकी इस्लाह के लिए नाजिल हुई। क्या आयत उतरी? कुल लहुम, मोहम्मद उनसे कह दीजिए, मन कान अदुवल जिब्रील, जो भी शख्स जिब्राईल का दुश्मन हो, जज़ा को तकबीहन व तौहीनन हस्फ कर दिया गया है कि फलियमुत गैज़न,
जिब्राइल की दुश्मनी रखकर वो जिब्राइल का कुछ बिगाड़ नहीं सकता, हमारा भी कुछ बिगाड़ नहीं सकता। उसे चाहिए कि वो गुस्से में मर जाए। ये ऐसा है जैसे चौथे पारे में आया कि कुल मूतू बिगैज़िकुम, तो उसे चाहिए कि वो गुस्से में मर जाए, कुछ हो नहीं सकता उसकी अदावत से। इससे पता चलता है कि अहले दीन अरबाब दावत, अहले दावत उलमाए किराम, उनसे बुग्ज़ रखने वाला लाख कोशिश करे, हकीकत पसंद बात करने वालों से चाहे बुग्ज़ रखने वाले लाख कोशिश करें, इनात करने वालों से लाख कोशिश की जाए बुग्ज़ की, लेकिन इनकी इनात करने वालों की तरफ से कितनी ही बुग्ज़ की कोशिश की जाए, लेकिन अहले हक का कुछ नहीं बिगड़ता। फलयमूतू गैज़न, वो गुस्से में मर जाएं। तो जो शख्स भी जिब्राइल का दुश्मन होगा, उसे समझ लेना चाहिए कि फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अय अल-क़ुरआन, हु की ज़मीर का मरजा शान नज़ूल से मुस्तफाद होगा कि क़ुरआन को नाजिल किया है, नज़्ज़ला बतदरीज उतरा, इसलिए नज़्ज़ला अला क़ल्बी का, आपके क़ल्ब पर जिब्राइल ने क़ुरआन नाजिल किया, अपनी मर्ज़ी से नहीं, जवाब आ गया बिइज़्निल्लाह। और यहाँ इज़्न ये अम्र के माने में है, इसलिए कि इज़्न इजाज़त के माने में भी होता है, इज़्न अम्र के माने में भी होता है, हुक्म के माने में भी होता है। तो अल्लाह के हुक्म से जिब्राइल ने क़ुरआन तुम्हारे क़ल्ब पर नाजिल किया, और तुम्हें क़ुरान से क्यों दुश्मनी है? मुसद्दिक़ल लिमा बैने यदैही, दरहाले के ये क़ुरान तस्दीक करता है उससे पहले की किताबों की, क़ब्लहु मिनल कुतुब व हुदन मिनल ज़लाला, और ये क़ुरान गुमराही से हिदायत देता है, ये तो उसकी मेहरबानी है कि वो गुमराहियों से राह रास्त पर लाता है, बल्कि ये तो बड़ा इनाम है कि वह बुशरा बिल जन्नत लिल मोमिनीन, वो जन्नत की खुशखबरी देता है मोमिनीन को। देखो, सफारत के सादिक होने के लिए सफ़ीर में अमानत और मामूर होना ज़रूरी है, ये दो शर्तें हैं। सफ़ीर जो हो वो अमानतदार हो और मामूर हो, अपनी मर्ज़ी से ना आता हो। मामूर से कोई मुआमला करना आमिर तक मुतअद्दी होता है। जिब्राइल हो या मीकाईल, वो अमानतदार हैं, अगर उन्होंने कोई खयानत की है तो बताओ। अब वो खस्फ़ो मस्ख की आयतें लेकर आए तो वो आमिर से पूछो, तुम्हारी हिम्मत हो तो, ये तो सफ़ीर हैं, फ़ीमा बैन अल्लाह व बैन अल-इबाद या बैन अर-रुसुल, बैन अल-अंबिया, फ़ीमा बैन अल्लाह व बैन अल-अंबिया वर-रुसुल, ये तो सफ़ीर महज हैं, तो इनका अमानतदार और मामून मामूर होना ज़रूरी है, तो बिइज़्निल्लाह तो आया। तो अब ये जब मामूर ठहरे तो इनसे कोई मामला करना ये आमिर तक मुतअद्दी होता है, और आमिर अल्लाह है। सो इनकी अदावत का मुस्तलज़िम अदावत माल्ला हुआ, एक बात। दूसरी बात इस आयत करीमा से समझ में आती है, फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका, क़ल्ब मानी की तरह अल्फाज का भी इदराक करता है, इसलिए कि अल-क़ुरआनु अल-लफ़्ज़ु वल-मअना जमीअन। तो जब फ़इन्नहु नज़्ज़लहु, उसको यानी क़ुरआन को नाजिल किया, अला क़ल्बी का, पता चला कि क़ल्ब अल्फाज का भी इदराक करता है, बल्कि दो कदम आगे बढ़कर कहिए, वाक़ में मुद्रिक तो क़ल्ब ही है, कान वगैरह तो सिर्फ़ आलात हैं, ज़राए हैं। ख़ास तौर पर हालत वही में जो कि बेखुदी का आलम है, सुनो, हालत वही में ज़ाहिरी हवास फाइल नहीं रहते, उस वक्त बिला वास्ते कान के क़ल्ब ही पर अल्फाज वारिद होते हैं, क़ल्ब ही उसको सुनता है। इसीलिए तो नबी को फरमाया गया कि आप फ़िक्र न करें, इन्ना अलैना जमअहू व क़ुरआना फ़इदा क़रअनाहु फ़त्तबिअ क़ुरआना, आपके क़ल्ब में महफूज करना ये हमारा काम है। तो क़ल्ब
मुद्री के अल्फाज भी है, कल्ब पर वही नाजिल होती है, इसीलिए तो फरमाया कि इन आईनैय तनामानी वला यनामु कल्बी, इसलिए कि तलक्की वही कल्ब करता है और वही कभी भी आ सकती है, इसलिए हुजूर या नबियों का दिल सोता नहीं है, हालत नौम में भी उनको वही आती है, इसीलिए फरमाया कि नबी का ख्वाब हुज्जत होता है, इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहु का फंजुर माज़ा तरा, और हुजूर के बाद में आया वकान ला यरा रुया इल्ला जाअत मिस्ल फलक सुबह, और इसीलिए फरमाया रुया सालिहा जुज़ुन, ये नबूवत के अज़ज़ा में से एक जुज है, 46वां जुज है। तो कल्ब ये मुद्री के मानी भी है और मुद्री के अल्फाज भी है, मजीद उसको शराहत के साथ साबित किया وَإِنَّهُ لَتَنْزِيلُ رَبِّ الْعَالَمِينَ نَزَلَ بِهِ الرُّوحُ الْأَمِينُ عَلَى قَلْبِكَ لِتَكُونَ مِنَ الْمُنْذِرِينَ بِلِسَانٍ عَرَبِيٍّ مُبِينٍ, इसीलिए तो किसी शायर ने कहा तेरे दिल पे जब तक न हो नुजूल किताब, न राजी गिरह कुशा है न साहिब कशाफ। पता चला कि वही इलाही का ताल्लुक सुतूर से ज़्यादा, अस्माअ से ज़्यादा कल्ब से है, बल हुआ आयातुम बय्यनातुन फ़ी सुदूरिल्लज़ीन ऊतुल इल्म वमा यजहदु बिआयातिना इल्लाज़्ज़ालिमून, लिहाजा कल्ब को साफ़ करना चाहिए। बर्तन साफ होगा तो दूध महफूज रहेगा, उसमें बालाई भी आएगी खुशबू भी आएगी, बर्तन गंदा होगा तो दूध का कसूर नहीं है, बस ऐसे ही दिल साफ होगा, दिल का तस्किया हुआ होगा तो उलूम वही मारिफत इलाहिया उसमें समा सकेंगे। तो फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिक से मैंने ये बात कही। आगे फरमाया मन कान अदुवल लिल्लाहि व मलाइकतिहि व रुसुलिहि व जिब्रील व मीकाल फ़इन्नल्लाह अदुवुन लिलकाफिरीन, जो अल्लाह का, उसके फरिश्तों का, उसके रसूलों का, बिलखसूस जिब्राईल और मीकाईल का दुश्मन होता है, उसे सुन लेना चाहिए कि बेशक अल्लाह ऐसे दुश्मनी करने वाले जो काफिर होते हैं उन काफिरों का दुश्मन है। ये मलाइकत ही व रसूल ही के बाद जिब्राईल व मीकाल को लाना अतफुल ख़ास अलल आम के कबील से है। जिब्रील में लुगत बताते हैं मुसन्निफ़ रहमतुल्लाह अलैह के बिकसरिल जीम जिब्रील जैसे किंदील, व फतहिल जीम जैसे शमवील बिला हमजतिन बग़ैर हमजा के, मैंने जैसे वज़न बताया शमवील, व बिही यानी हमजा के साथ और फतहा पढ़ेंगे जबरईल, जबर ईल जैसे सल सबील, व बिही बिया इन व दूनहा बिया इन, मैंने पढ़ा ना जबर ईल, एक तो फतहा भी और या के साथ, व दून लिया जैसे बर वजन जहमरिश, तो औजान याद रखो याद रह जाएगा, किंदील जिब्रील शमवील शमवील जब रील हमजा नहीं, फिर सल सबील जब रील और जहमरिश जहमरिश जब रिल जब रिल जब रिल, फिर से जिबरील जब रील शमवील की तरह, फिर जब रील तो जिब्रील किंदील शमवील जबरील जिब्रील जबरील और जिब्राईल और जबराईल और जबराईल, ये चार क़िरातें इसमें हैं। फ़इन्नल्लाह अदुवुन लिलकाफिरीन आना चाहिए था फ़इन्नल्लाह अदुवुल लहुम, इसलिए कि मन की तरफ ज़मीन लौटा देते, इसको कहा
اوقعہو یعنی اوقع الکافرین موقع لہم. ارے بھائی تو فإن اللہ عدو للکافرین کیوں کہا؟ کا وضع الظاہر موضع المزمر اس لیے کیا ہے بیاناً لحالہم ان کی حالت کی وضاحت کرنے کے لیے، یعنی یہ بتلانے کے لیے کہ یہ لوگ فرشتوں کی عداوت کی بنیاد پر کافر ہو جاتے ہیں، جزا ہر ایک پر مرتب ہوتی ہے، جو بھی ان میں سے کسی ایک سے دشمنی رکھے گا، ملائکہ سے علی سبیل المجموع رکھے یا ایک ملک سے رکھے، جیسے تمام انبیاء سے دشمنی رکھے یا ایک سے رکھے، اللہ ان کے ساتھ عدو بن جاتا ہے. من عادا لی ولیا فقد آزنته بالحرب علی معاملہ، کہ تم اگر میرے فرشتوں سے اور میرے رسولوں سے دشمنی رکھو گے تو میں تھوڑا تمہارا دوست رہوں گا، میں بھی تو تمہارا دشمن بن جاؤں گا. ولقد انزلنا الیک یا محمد آیات بینات، تحقیق کے اے محمد ہم نے آپ کی طرف واضح دلائل نازل کیے، واضح آیتیں نازل کی، واضحات، بینات کا معنی واضحات، حال یہ بینات حال ہے، درا حالے کے وہ آیتیں واضح ہیں. سوال ہو رہا تھا کہ یہاں قد کیوں آیا، لام تاکید کیوں آیا. بلاغت والی بحث ہے کہ کلام ابتدائی میں تاکید لانے کی کیا ضرورت، فرمایا اس کو تم کلام ابتدائی سمجھتے ہو، حقیقت میں تو یہ ابن سوریہ کے انکار کے جواب میں ہے، لہذا یہ کلام انکاری ہے اور اس کے انکار کے بموجب تاکیدیں لائی جا رہی ہیں. اس کو بیان کر رہے ہیں کہ رد لقولی ابن سوریہ للنبی صلی اللہ علیہ وسلم ما جئتنا بشیء، ابن سوریہ نے حضور سے یہ کہا تھا کہ تم ہمارے پاس کوئی مبنی بر حقیقت چیز لے کر نہیں آئے. بشیء کا ترجمہ یہ کرنا پڑے گا کہ تو ایسے ہی ہے مبنی بر حقیقت چیز، تو اس نے جھٹلایا، لہذا اس کے جواب میں تاکید لانے کی ضرورت ہے. وما یکفر بها الا الفاسقون، حقیقت یہ ہے کہ ان آیات کا انکار وہی لوگ کرتے ہیں جو فسق کرنے والے لوگ ہوتے ہیں. وما یکفر بها، یہ یکفر بمعنی کفرو ہے، اس کے ذریعے اشارہ کر دیا کہ یہاں فعل مضارع ماضی کے معنی میں ہے. وما یکفر ای وما کفر بهذه الآیات البینات الا الفاسقون. وصلی اللہ علی النبی الکریم.